आज हम हमारे एक सब्सक्राइबर के लिए ये आईफोन ऑर्डर करने जा रहे हैं। आईफोन SE2 128 GB के वेरिएंट में। इसका प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 7,310 रुपये। व्यू इमेज करके इसका हम कंडीशन देखें तो देखिए ब्लैक कलर में ये फ़ोन है। फ्रेम बाय फ्रेम कंडीशन भी आप देखो तो बढ़िया है एंड स्क्रीन भी इसका आई थिंक ओरिजिनल है। बट हाँ, बैटरी सर्विस लिखा है। बैटरी हेल्थ 80% से कम आएगा। ग्रेड C+ का फ़ोन है तो फ़ोन के अंदर और कोई फंक्शनल डिफेक्ट नहीं होगा। अगर डिफेक्ट आया तो इजी रिफंड भी हो जाता है, रिटर्न भी हो जाता है फ़ोन। रिफंड भी हम सब्सक्राइबर को दे देते हैं जो भी हमसे ऑर्डर करवाते हैं उनको। स्क्रीन ओके लिखा है, मतलब कि ट्रू टोन वगैरह सारा कुछ रहेगा। वर्किंग, हैवी स्क्रैचेस, माइनर डिस्कलरेशन, बस यही है फिजिकल में, बाकी तो सब कुछ बढ़िया है। बैटरी के अलावा कोई डिफेक्ट है नहीं। चलो इसको हमने ऐड टू कार्ट कर लिया है एंड ये ऑर्डर करवा रही है हमारे एक यूट्यूब से आए ये वाले भाई एंड इन्होंने हमको पेमेंट कर दिया है। तो चलिए फटाफट से उनके लिए ऑर्डर लगा देते हैं। कैश ऑन डिलीवरी का हमारा जो चार्ज रहता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकिन पहले हम सब्सक्राइबर का एड्रेस सिलेक्ट कर लेते हैं। तो उनका एड्रेस हमने लिख लिया था। उनका नेम था अरिजीत, जो कि है उत्तर प्रदेश से। चलिए तो एड्रेस हम सिलेक्ट कर लेते हैं। देखो बल्क सेशंस है तो डिस्काउंट कूपन कोई भी अवेलेबल नहीं होता, तो खैर कोई बात नहीं। हमारे वॉलेट में जो बैलेंस है वो हम इधर यूज़ करेंगे क्योंकि ये वाला भी पेमेंट इन्होंने हमको कर दिया है। चेकआउट करते हैं एंड देखिए COD का ना गाइस 169 रुपये एडवांस पे करना पड़ता है कैसीफाई को एंड 170 रुपये हमारा COD का चार्ज रहता है। बस इतना ही आपको पेमेंट करना है, ज़्यादा आपको नहीं करना। तो चलिए उन्होंने हमको इतना पेमेंट कर दिया तो फटाफट से उनके लिए हम ऑर्डर लगा देते हैं। तो पेमेंट हमने कर दिया है, ऑर्डर जो कि लग चुका है। तो ये फ़ोन डिलीवर्ड हो जाएगा अरिजीत भाई के एड्रेस पे 5 से 7 दिन में। तो चलिए मिलते हैं इसके फुल अनबॉक्सिंग वीडियो में।